नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शरण कुमार। आप देख रहे हैं इंडियन जुगाड़ टेक। फ्रेंड्स, आप सभी को मेरी तरफ से क्रिसमस की हार्दिक शुभकामनाएं। आप दिन दोगुनी रात चौगुनी उन्नति करें। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं टैग के इस हेडफोन की। साथ में इस हेडफोन का हम यहाँ पर गिव अवे भी करने वाले हैं और इसका जो गिव अवे है उसमें कैसे आपको पार्टिसिपेट करना है, सारी डिटेल इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो पूरा वीडियो आपको बिल्कुल एंड तक दिखना है और बिल्कुल भी कोई भी स्टेप आपको मिस नहीं करना है। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और आपको दिखाते हैं कि कैसा है ये हेडफोन और कैसे आप इसमें पार्टिसिपेट करेंगे इसको जीतने के लिए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आपको नीचे दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक कर दीजिए और जो साइड में घंटी का आइकन आ रहा है उसको भी दबा दीजिए ताकि आप पाएं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, ये है हमारा टैग का MPC650 हेडफोन जो कि यहाँ पर प्ले इट लाउड के नाम से आता है और यहाँ पर कुछ एक स्पेसिफिकेशंस मेंशन है बॉक्स पर, तो मैं वो आपको दिखा देता हूँ। सबसे ऊपर लिखा हुआ है टैग यानी कि टेक्नोलॉजी एंड गैजेट्स। उसके बाद यहाँ पर है क्वालिटी साउंड। यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा साउंड मिल जाता है। इस हेडफोन में बिल्टिंग माइक का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि आपको माइक भी मिलता है। यहाँ पर आप कॉल वगैरह भी आसानी से कर सकते हैं। लाइट इन वेट काफ़ी यहाँ पर हल्का है और जो आपको ये 3.5 mm का ऑडियो जैक भी इसके साथ मिल जाता है। नीचे प्लेट लाउड लिखा हुआ है, ऊपर जो मॉडल नंबर है MPC650 वो लिखा हुआ है। ऑन द ईयर हेडफोन है ये और प्लेट लाउड के सीरीज़ है ये। तो इधर कुछ भी मेंशन नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपको हेडफोन है वो दिखाई दे रहा है। पीछे की तरफ जो स्पेसिफिकेशंस है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो डायमीटर वगैरह, सेंसिटिव वगैरह वो यहाँ पर दिखाई गई है सारी की सारी। तो यहाँ पर आईपैड, टैबलेट जो भी कुछ है आपके पास, स्मार्टफोन, MP3, MP4 या आपका लैपटॉप, किसी भी डिवाइस के साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं जिसमें आपको 3.5 mm का ऑडियो जैक मिलता हो। तो यहाँ पर अगर प्राइस की बात की जाए तो नीचे की तरफ यहाँ पर आप प्राइस भी देख सकते हैं। यहाँ पर 799 रुपीज़ का प्राइस इसका दिखाया गया है, लेकिन दोस्तों ये 799 रुपीज़ का नहीं है, ये आपको पड़ेगा केवल 600 रुपये का। अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया गया है, आप वहाँ से जाके एक बार चेक कर सकते हैं। तो चलिए अब इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। यहाँ से इसे ओपन कर लेते हैं। कोई सील वगैरह तो है नहीं, कोई इतना बड़ा गैजेट तो है नहीं कि यहाँ पर आपको सील देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर सिंपली हम इसे ओपन कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये बॉक्स को हमने ओपन कर लिया है और ये रहा आपका टैग का प्ले इट लाउड हेडफोन। तो बॉक्स में सिर्फ़ और सिर्फ जो आपको मिलने वाला है वो यहाँ पर टैग का हेडफोन ही मिलने वाला है। इसके अलावा बॉक्स में आपको कोई भी एसेसरी प्रोवाइड नहीं की गई है। तो ये देख सकते हैं आप, ये है आपका टैग का हेडफोन। तो चलिए बाकी चीज़ों को मैंने साइड में रख दिया है। अब आपको जो हेडफोन है उसका लुक भी दिखा देता हूँ। तो हेडफोन का जो स्ट्रिप है वो काफ़ी फ्लेक्सिबल है और इधर टैग लिखा हुआ है और यहाँ से इस स्ट्रिप को आप अपने हिसाब से एडजस्टमेंट कर सकते हैं। छोटा बड़ा करना चाहे स्ट्रिप को जैसे वैसा आप कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, जो ग्रिप यहाँ पर प्रोवाइड की गई है वो काफ़ी कंफर्टेबल है और काफ़ी सॉफ्ट है, यानी कि आपके ईयर बिल्कुल यहाँ पर बिल्कुल कंफर्टेबल फील करने वाले, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी सॉफ्ट आपको जो है ग्रिप मिल रही है। और जो वॉइस क्वालिटी है दोस्तों वो भी मैंने चेक की है, क्योंकि मैंने ये हेडफोन फ़िलहाल यूज़ करके देख लिया है। तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी आपको मिल जाती है इस प्राइस सेगमेंट में। केवल आपको ये 600 रुपये में मिल रहा है। तो जो क्वालिटी आपको मिल रही है वो काफ़ी अच्छी मिल रही है 600 रुपये में। और दोस्तों, वायर जो दी गई है वो यहाँ पर 4 फीट की दी गई है ऐसा बताया जा रहा है। तो देखते हैं कि वायर कैसी है। तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की वायर लग रही है और 3.5 mm का ऑडियो जैक आपको मिल जाता है। तो आप अपने किसी भी डिवाइस में इसे इंस्टॉल करके अपनी म्यूज़िक को एंजॉय कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको कॉलिंग का फीचर भी मिल जाता है, यानी कि आपको इनबिल्ट माइक भी दिया गया है। तो वो माइक भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर आपको दिया गया है, ये रहा आपका माइक। तो दोस्तों, ये था हमारा टैग का MPC650 हेडफोन, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है इस प्राइस सेगमेंट में। दोस्तों, अब बात करते हैं गिव अवे की। कैसे आपको हमारे गिव अवे में पार्टिसिपेट करना है। सिंपल सा प्रोसेस है बिल्कुल। आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट डालना है कि आपको ये हेडफोन क्यों चाहिए। आपको हमें हमारे फेसबुक पेज पर फॉलो करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साथ में इस वीडियो को शेयर करना है आपको फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों के साथ में। साथ में जो सबसे जरूरी काम है वो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद में इस गिव अवे का जो रिजल्ट मैं अनाउंस करने वाला हूँ वो यहाँ पर न्यू ईयर को अनाउंस करने जाना हूँ, यानी कि 1 जनवरी 2018 को इसका जो है गिव अवे का रिजल्ट का अनाउंसमेंट होगा। और आप लोगों में से किसी एक का कमेंट वहां से पिक किया जाएगा रैंडम कमेंट पिकर के द्वारा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।